जहाँ भी पोस्ट रही टोटाल पोस्ट रो 15% आपण वोमेन पिलानी रिजर्वेशन अच्छी। इंडियन रेलवे तरफ RPF कॉन्स्टेबल जोटा कि आपंकर रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स तरफ जो कॉन्स्टेबल नियुक्ति आसी अच्छी जो पाने चाहते 10th पास पिला अप्लाई करेंगे। आथिरे बहुत आपंकर SI गोटे पोस्ट आसी तो देखिए कौन डिटेल्स रही आपंकर पाखापाखि मोटामोटी कहना गले सर्वमोट आप 4208 पोस्ट रोचे जो थे कि आपको प्रथम कहवाक चाहिए जो फंड आपको एप्लिकेशन फीस रही 5 टका रही आ गोटे 250 टका रही। तो जी भी फंड आप डिपोजिट करेंगे एग्जाम तो आपने जो मैंने भी एग्जामिनेशन अटेंड कर पैसा आपने पुणी थे रिफंड पाइबे। तो एप्लिकेशन फी संपूर्ण रूपे फ्री रही। एप्लिकेशन फी ये कहूँ कहीं जो एप्लिकेशन फी आपने पेमेंट करेंगे से पुणी थे रिफंड पाइबे। 4200 पोस्ट रही RPF कॉन्स्टेबल एथे कौन डिटेल्स रही केमती आवेदन करेंगे सब डिटेल्स देखा। पूर्व कहि चैनल नुआ सब्सक्राइब करूँ वीडियो को भल लगे निहाती लाइक करूँ एवं शेयर करूँ। देखो नोटिफिकेशन आपने देखिपारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज जोटा कि आप रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड तरफ आसी रिक्वायरमेंट ऑफ सब इंस्पेक्टर्स एंड कॉन्स्टेबल्स इन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स एंड रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स पोस्ट आप देखो आप रोचे SI सब इंस्पेक्टर पोस्ट रोचे आउ गोटे रोचे कॉन्स्टेबल यही पोस्ट आउट एडवर्टाइजमेंट नंबर देखिपारे RPF 1/2024 2/2024 देखिपारे। ओपनिंग डेट ऑफ एप्लिकेशन आपंकर 15 एप्रिल 15 आपंकर स्टार्ट हो ऑनलाइन अप्लाई। तो जो मैंने भी चाहिए ऑनलाइन माध्यम आवेदन करेंगे। क्लोजिंग डेट रो 14 मई 15/4 ରୁ 14 मई पर्यंत एप्लिकेशन डेट जो मैंने आवेदन करेंगे ये डेट मध्य आवेदन करेंगे। ये आपंकर देखो पे लेवल कौन ररमान आपंकर जो मैंने SI पोस्ट पाँच से पे लेवल से पे लेवल 6 रहा एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन होता दरकार ना से गोटे ग्रेजुएट होते से जेकोसी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट पास करेंगे ताहले से SI पोस्ट आवेदन करेंगे जोटा कि आपंकर रेलवे पोस्ट रोचे RPF तरफ आपंकर दरमा रो पिला मैंने RPF S.I पोस्ट पाइबे से दरमा बेसिक पे इनिशियल पे रही 35,400 पाइबे। मेडिकल स्टैंडर्ड से B1 देखिए। एज आपंकर रु1/7/2024 जुलाई 1/2024 सुधा से 20 वर्ष रु 28 वर्ष भितर हो एति आपंकर एज रोथो जोटा कि 1 जुलाई 2024 भितर आप काउंट करेंगे। जुलाई 1 2024 जो मान को 20 वर्ष फिलअप हो जाऊँगी 28 वर्ष मध्य रोचे से मैंने पोस्ट आवेदन करेंगे। ये आपंकर 452 पोस्ट रही टोटाल पोस्ट रही सब इन्स्पेक्टर 452 एवं आपंकर जो रोचे कॉन्स्टेबल जोटा कि आपंकर 10th पास आपने 10th पास कर कॉन्स्टेबल आवेदन करेंगे। ये आपंकर पे लेवल 3 रोचे जो थे पाइबे 21,700 आप स्टार्टिंग दरमा रो बयस आपर से सामान डेट रोचे जुलाई 1 2024 भितर आपको 18 ରୁ 28 वर्ष मध्य होता दरकार जो बयस 18 कंप्लीट हो जाऊँगी 1 जुलाई 2024 को 18 कंप्लीट हो जाऊँगी से आवेदन करेंगे से मैंने पोस्ट पाई। ये पोस्ट रोचे आपंकर टोटाल 4208 पोस्ट रोचे सर्वमोट आपंकर रिक्वायरमेंट आसी 4660 ये पोस्ट रिक्वायरमेंट अच्छी। सहित आउ गोटे ये पॉइंट लिखी देखो पॉइंट नंबर 3 देखो कैंडिडेट्स श्योर एनश्योर दैट दे पोसेस और फुलफिल ऑल एलिजिबिलिटी कंडीशन प्रेस्क्राइब्ड फॉर द पोस्ट आज ऑन द क्लोजिंग डेट फॉर सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन। अर्थात आपंकर जदि क्लोजिंग डेट के देखो क्लोजिंग डेट मन पकईदेवी क्लोजिंग डेट रोचे आपंकर 14/5। तो जार भी क्वालिफिकेशन जो रही आपंकर क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन हो कि 10th पास जो दुईटा क्वालिफिकेशन आपको मांगी ये क्वालिफिकेशन आप क्लोजिंग डेट को हिसाब कर 14 मई विषय जब आपर क्वालिफिकेशन हो जाऊँगी आपने क्वालिफाई कर दौरान ग्रेजुएशन कि 10th क्वालिफाई कर दौरान तो आपर बयस 18 28 20 ରୁ 28 अच्छी ताहले आपने
आवेदन करेंगे। तो एडवर्टाइजमेंट जब बाहर आपको से किसी प्रोब्लेम ना जो लास्ट डेट रही ऑनलाइन सबमिशन से डेट भितर जब आपने क्वालिफाई कर क्वालिफिकेशन सरी जाऊँगी ताले आवेदन करेंगे। नेक्स्ट हूँ कैंडिडेट्स वेटिंग फॉर रिजल्ट्स ऑफ प्रेस्क्राइब्ड एजुकेशन क्वालिफिकेशन शुड नॉट अप्लाई। जो पिला माने रिजल्ट को वेट करेंगे बा रिजल्ट वेट करते अर्थात जो मैंने फाइनाल एग्जाम दौरान से जदि रिजल्ट को वेट करेंगे ताले से अप्लाई करेंगे ना कहीं से कम्प्लीटली से कम्प्लीट क्वालिफाई होना से इलिजिबल नहंती। रिजर्वेशन फॉर वोमेन देखो वोमेन बाई रिजर्वेशन कौन रोचे रिजर्वेशन पर पीडब्ल्यूडी बाई तो रोचे रिजर्वेशन एक्स सर्विस तो रिजर्वेशन रोची सहित रिजर्वेशन बाई वोमेन वोमेन मान रिजर्वेशन अच्छी जो पिला माने फीमेल कैटेगरी पिला पकाउंट 15% ऑफ पोस्ट आर रिजर्व फॉर वोमेन जहाँ भी पोस्ट रही पोस्ट 15% फीमेल कैटेगरी पाइबे ये पोस्ट 15% फीमेल कैटेगरी दिया ठीक अच्छे। जो पिला माने आवेदन करुँच फीमेल कैटेगरी मन रखते आपंकर 15% रिजर्वेशन रोची जदि वोमेन कैटेगरी पिला पकाउंट जहाँ भी पोस्ट रही टोटाल पोस्ट 15% आपर वोमेन पिला रिजर्वेशन अच्छी। रिजर्वेशन फॉर SC ST OBC EWS जो मैंने SC ST OBC EWS जाऊँच से रिजर्वेशन रही मोड ऑफ एग्जामिनेशन आप देखो केमती एग्जामिनेशन देते आप CBT मोड रे एग्जामिनेशन देवे एवं सहित CBT रे जो मैंने मेरिट होती फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट देवे और तापर आपंकर फिजिकल मेजरमेंट हम ये 3टा प्रोसेस आप सिलेक्शन हम एवं एग्जामिनेशन फी देखो केते टका देवाक पड़ो आपने अप्लाई करेंगे अप्लाई कला बेले आपको ऑल कैंडिडेट्स एक्सेप्ट कैटेगरी मेंशन बिलो सीरियल नंबर 2 अर्थात सीरियल नंबर 2 रे जो कैटेगरी मेंशन अच्छी एम छाड़दे बाकी जो भी कैटेगरी रही समस्त कैटेगरी पिला से 500 लाखे पेमेंट फीस देवे जोटा कि एग्जामिनेशन फीस आउट ऑफ दिस फी of 500 an amount of 400 shall be refunded duly deducting bank charges as applicable on appearing in the CBT अर्थात जो पिला माने सीरियल नंबर 2 रे देखो को कास्ट जाउची सीरियल नंबर 2 रे जाउची SC ST एक्स सर्विसमैन फीमेल माइनॉरिटीज और इकोनॉमिकली बैकवर्ड कास्टेस यही कास्ट गुडी को छाड़ देगी बाकी जहाँ भी कास्ट रही सबू कास्ट को आपको 500 लेखा देवाक पड़ो एग्जामिनेशन फी और जो थी कि आपंकर गोटे प्रोसेसिंग चार्जेस कटिकिना आपको जो एग्जाम अटेंड करेंगे CPT मोड जो आवेदन करेंगे तापर आपको 400 टंकार रिफंड हो 500 टंका बांधे 400 टंकार रिफंड हे आप टोटाल बांधा पड़ो 100 टंका केवल 100 टंका पड़ो एप्लिकेशन फी बाकी रहा ये सीरियल नंबर 2 रे जो कैटेगरी अच्छी से बांधे 250 टंका जोटा कि 250 टंका रिफंड हो 250 टका रिफंड हो फी 250 टका रही से रिफंड पाइबे किंतु नोट रे देखते आपने रिफंड को माने पाइबे ना जो मैंने CPT के अटेंड करुँच धरनी तो आपने अप्लाई कले कंप्यूटर एग्जामिनेशन जो रहा आपर से एग्जामिनेशन अटेंड करना आपंकर रिफंड होना जो मैंने एग्जाम अटेंड करुँच CBT मोड से ही जो पैसा रही कैटेगरी 1 सीरियल नंबर 1 रे जो मैंने जाऊँच 400 टंका सीरियल नंबर 2 रे जो कैटेगरी जाऊँगी 250 टंका रिफंड हो तो डिटेल्स देती देखूँ को मैंने क्यों वेबसाइट माध्यम आवेदन करेंगे आपंकर जेहेतु किसी फ्रॉड रे पिला फसी जाती आवेदन करने निजे हारासमेंट हो जाती तो से वेबसाइट जारी कर जो मैंने अहमदाबाद कोलकाता रिजन जाऊँगी जोटा कि आपंकर RRB kolkata.gov.in ये वेबसाइट सब देती जो मैंने जो देखो भुवनेश्वर आपंकर आसो RRBVS.gov.in ऑफिशियल वेबसाइट वेबसाइट एड्रेस रोचे आपंकर RRBVS.gov.in जो मैंने ओडिशा रू अप्लाई कर भुवनेश्वर RRB अंडर से
www.rrb.gov.in এই ওয়েবসাইট মাধ্যমରେ ଯାଇକି ভিজিট କରିକି ଅଫିସିଆଲ ୱେବସାଇଟ୍ରେ ଯାଇକି ନିଜର ଯେଉଁ CEN ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ନମ୍ବର 1 ଆଉ 2 ବାହାରିଛି ଦୁଇଟା ଯାକ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଡିଟେଲ୍ସ ପଢ଼ିପାରିବେ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ଆପ୍ଲାଏ କରିବାର ପ୍ରୋସେସ୍ ରହିଛି ଆପଣମାନେ ସେଇଠି ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ ଏବଂ ସେଇଠି ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ କରିକି ଅନଲାଇନ୍ ଆବେଦନ କରିବେ। ଯାହା ବି ଫର୍ଦର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆସୁଛି ଏହି ୱେବସାଇଟ୍ରେ ହିଁ ଆପଣମାନେ ପାଇପାରିବେ। ଅନ୍ୟ କୌଣସି ୱେବସାଇଟ୍ କାଇଣ୍ଡଲି ଫଲୋ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ, ଆପଣମାନେ ଠକାମିର ଶିକାର ହେବେ। ତ ଡିଟେଲ୍ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ପିଲା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖିବି। ଡିଟେଲ୍ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଆପଣମାନଙ୍କର ଆସିବ 15/4ରେ ରିଲିଜ୍ ହେବ। ଠିକ୍ ଅଛି, 15/4ରେ ରିଲିଜ୍ ହେଇଯିବ। 15/4 ପୂର୍ବରୁ ଆପଣମାନେ ପାଇଯିବେ। ଅଫିସିଆଲ ୱେବସାଇଟ୍ ଭିଜିଟ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ମଧ୍ୟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅନ୍ ରଖନ୍ତୁ। ଅପଡ଼େଟ୍ ଆସିଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଅଲ୍ ଅପଡ଼େଟ୍ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ସିଧାସଳଖ ପହଞ୍ଚିବ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ନିଜ ମୋବାଇଲରେ ଅପଡ଼େଟ୍ ପାଇବେ। ସେଥିପାଇଁ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅନ୍ କରିକି ଅଲ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅନ୍ ରଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ତ ରିଟର୍ନ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇଁ ଆପଣମାନେ ପୁଣି ଥରେ କହିବି, ଭୁବନେଶ୍ୱର ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେଉଁମାନେ ପକାଉଛନ୍ତି ଭୁବନେଶ୍ୱର ରିଜିୟନ୍ରେ ସେମାନେ rrb.gov.inରେ ଯାଇକି ଭିଜିଟ୍ କରିକି ସେମାନେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ପାଇପାରିବେ। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଉପଲବ୍ଧ ନାହିଁ। ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଆସୁଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ, ଅପଡ଼େଟ୍ ପାଇଯିବେ ଏବଂ ଡିଟେଲ୍ ମଧ୍ୟ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଗାଇଡ଼ଲାଇନ୍କୁ ନେଇକି, ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ନେଇକି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ହେଉଛନ୍ତି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଆନ୍ତୁ। ସେମାନଙ୍କର RPF କନେଷ୍ଟବଲ୍ ଏବଂ SI ଯେଉଁମାନେ ଗ୍ରାଜୁଏଟ୍ କରିଛନ୍ତି SI ପୋଷ୍ଟ ଆବେଦନ କରିବେ ଏବଂ କନେଷ୍ଟବଲ୍ ମଧ୍ୟ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। ଯେଉଁମାନେ 12th ପାସ୍ କରିଛନ୍ତି, ଗ୍ରାଜୁଏସନ୍ କରିନାହାନ୍ତି, ସେମାନେ କନେଷ୍ଟବଲ୍ ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ।